दोस्तों, यह है इंडियन लड़का राजू जो एक रोबोटिक बोट बनाता है जो पानी पर चलती है। और यह है पाकिस्तानी लड़का टोनी जो उसे देखकर हंसने लगता है और कहता है, मेरी रोबोटिक बोट ज्यादा अच्छे से पानी पर चलती है। दोनों अपनी अपनी बोट्स को पानी में छोड़ते हैं। दोनों बोट्स पानी पर बहुत अच्छे से चलती हैं। कभी इंडियन बोट आगे निकल जाती है और कभी पाकिस्तानी बोट, और यह तय करना बहुत मुश्किल हो जाता है कि कौन सी बोट ज्यादा अच्छी है। अब फैसला होगा वोटिंग से। इंडियन सब्सक्राइब और कमेंट करो, पाकिस्तानी सब्सक्राइब और लाइक करो।